बापरे सान्दुं आयु Sudahlah. सायखं नागिरलै सायखं Mungkin नागिर yang beda gitu. Hello everyone, welcome back to the channel. So today here is the vlog. स्टार्ट कर रहा हूँ ऐसा पैदल जा रहा हूँ कहीं पे दोस्त के घर में जा रहा हूँ। अब एक कुछ बनाने वाला हूँ, आपको दिखाने वाला हूँ क्या है वो। तो उससे पहले आप एक सुबह का क्लिप देखिए। तो वो क्लिप यहाँ से ये वाला में था। तो लगभग 4:30 बजे, पता नहीं आज स्काई में क्या हो रहा था, येलो इस और ऑरेंज के बीच में। वो कुछ मैंने कुछ एडिटिंग से नहीं किया, वो नेचुरली ऐसा हो गया था कलर। तो आप लोग के साथ शेयर करना था, इसे शेयर कर दिया। तो अब देखिए आगे क्या होता है। जो वीडियो करने के लिए आया था वो तो अभी हुआ नहीं, आज अभी जा रहा हूँ घर में। Yesterday what I was going to do वो हो नहीं पाया, तो कल का दिन को छोड़ दो। आज जाने वाला थोड़ा सा दोस्त लोग के साथ बाइक पे घूमने के लिए, थोड़ा सा आप लोग को दिखाता हूँ, तो आप देखते रहिए। तो here we are going on a short ride। तो वो आगे आधे है और ये एक ना जिसने मुझे बुलाया शॉर्ट राइड के लिए जाने के लिए। और वहाँ पे एक दोस्त है जो जा चुका है बहुत आगे। तो अभी हम चार आदमी लोग है, 4 बाइक। I'm alone, I'm a broken home. I gave you all the bricks that I own and know. I'm letting go, I'm breaking these जाते bars जाते down, हमें अभी पता breaking चल these रहा है, हम walls जिस down. दोस्त को अभी मिलने वाले थे वो हमको रुक के थक गए, इसलिए जा चुका है आगे। तो अभी हमें उन लोग को मिलने के बाद बारिश हुआ था, तो हम रुके 20 मिनट तक। तो रुक के अभी बारिश थम गया है, जैसे आप लोग देख सकते हैं। सब भीगा भीगा सा हो गया है, आजू बाजू सब पानी पानी हो गया था। अभी तो धूप ही धूप हो गया है, पता ही नहीं चला कि वो बारिश हो रहा था। तो अभी हम वेट करना है इकना के लिए, क्योंकि वही लीड करेगा, वही जाएगा, हमें ले जाएगा। हमें तो पता नहीं है कहाँ जाने वाले हैं। तो वही अभी हम जाने वाले हैं। तो इकना चला गया आगे, मैं उसके पीछे पीछे जा रहा हूँ। तो थोड़ी देर पहले तो बहुत बारिश हो रहा था, पर अभी तो देखो पूरा फुल ब्लू स्काई हो गया है, पता नहीं चल रहा है। तो ऐसे जा रहे हैं आगे, तो आगे मैं पीछे। So this is our go round. So we are going on our way. बहुत दिन के बाद मज़ा आ रहा है, बहुत दिन के बाद बाइक चलाने को मिल रहा है। सब जगह में मज़ा आ रहा है, ऐसे जगह में चला के खुले जगह में, खुले रोड में चलाने को बहुत दिन के बाद। तो ये हुआ, we reached the place. So it's all off-road. सब तरफ पेरी पेड़। This is where I want to ride. यहाँ पे चलाने में मज़ा ही कुछ हो रहा है। This is the place. Off-road. थोड़ा देर पहले जो बारिश हुआ था उसके वजह से सब पानी हो गया, पानी के पैचेस बन गए हैं बहुत सारा। तो ये we are going on our way. This is where we are going. तो मज़ा तो बहुत आ रहा है मुझे चलाने में, ऑफ रोडिंग करने में बहुत मज़ा। बहुत दिन के बाद ऑफ रोडिंग कर रहा हूँ मैं।
एक्चुअली मैं पीछे चला रहा हूँ क्योंकि मैं मतलब अकेला चलाना चाहता था धीरे धीरे से। आई वॉन्ट टू एंजॉय दिस प्लेस। तो आपको एक चीज़ दिखाता हूँ मैं जो अभी आने वाला है। ये देखिए, दिस इज द प्लेस राइट। और बीच में फ़ोटो खींचने में कितना मज़ा आएगा। अभी अगेन देयर इज ऑल ओवर टी बागान। बागान को क्या बोलता था अभी इंग्लिश में, भूली है ना? कोई बोल देना टी बागान को क्या बोलता था कमेंट में। यहाँ पे टी, यहाँ पे टी ट्री। बोलो आगे, वो देखो आप देख सकते हैं। नाउ वी आर गोइंग राइट। मुझे रास्ते कुछ पता नहीं है कहाँ जा रहे हैं हम। एक्चुअली मैं यहाँ पे पहली बार आया हूँ। तो जा रहे हैं हम। मज़ा तो बहुत आ रहा है वे। आई डिडंट अनएक्सप्लोर्ड प्लेसेस। एक्चुअली बोडोलैंड टूरिज्म को ये सब प्रमोट करना चाहिए। दिस प्लेसेस आर गुड मैन। मतलब बोडोलैंड टूरिज्म में से ऐसा राइडिंग क्लब का कुछ कैंपिंग करने का कुछ ऐसा जगह या फिर कुछ ऐसा रिजॉर्ट बना सकता है। आप देख ही रहे हो कितने अच्छे जगह है रिजॉर्ट्स बनाने से। तो आदमी लोग आएंगे ना, रिजॉर्ट्स बना सकते हैं यहाँ पे। बहुत वी कैन डू मैनी थिंग्स। ओ पानी का पैच। मज़ा तो बहुत आ रहा है चलाने में, ऑफ रोडिंग चलाने में। मैं बार बार ऑफ रोडिंग ही बोलता रहूँगा इस ब्लॉग में, शायद बोलता ही रहूँगा मैं। और एक पैच पानी का है, और एक पैच आया पानी का, और एक पैच आ गया। ये चलाना पड़ेगा नहीं तो मेरा बाइक का टायर स्किड करेगा, इससे मैं गिर भी सकता हूँ। मज़ा आ रहा है भाई। This is a place man. This is our Bodoland. कहीं पे जाने का जरूरत नहीं है। This is our Kokrajhar. This is our Bodoland. Here we are, the place. Look it is. ऐसा जगह देखने के लिए हम बाहर जाते हैं राइट। पर देखो, this is the place man. पता नहीं आप लोगों को कैसा लग रहा होगा, but I'm feeling good. पेड़ के बीच में बाइक चलाने का मज़ा ही कुछ और है। और वो भी ऐसे मौसम में ना, बारिश के बाद ये थोड़ा सा सन निकला है। Just look at this, the place, greenery, man, greenery. Thing is A1 man, A1. मज़ा आ गया। स्कूल भी है शायद यहाँ पे। एक गांव है शायद। हाँ, ये बोरो गांव है एक्चुअली। तो मेरा बैटरी ड्रेन हो रहा है, तो मैं जब घर वापस जाऊँगा तब दिखाता हूँ आपको। तो here we are again going back। तो अभी मैं घर में जाके ब्लॉग करता हूँ। See you। Slept for 2 hours। अभी आया हूँ बाहर में थोड़ा सा कुछ लेने के लिए, जो आपको मैं घर में जाके दिखाने वाला हूँ। तो इसके लिए आप थोड़ा सा देखिए टाइम लैप्स टाउन का।
जस्ट रिच होम। जो चीज़ मैं खरीद के लाया था वो चीज़ एक फिश टैंक है, जिसका सेटअप मैं नेक्स्ट ब्लॉग में करने वाला हूँ। तो या thanks for watching this video. Make sure you subscribe my channel. Don't forget to comment, and if you like this video then make sure you like. If you don't, then you can dislike. Stay tuned until the next video.